हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। आज का हमारा टॉपिक है बाइक का साउंड। टीवीएस रेडर 125 का साउंड आफ्टर कितना का बाद इसका साउंड चेंज होने लगता है। अभी मेरा बाइक कितना चला है हम दिखा रहे हैं। अभी वो बाइक ऑलमोस्ट अभी 28,875 चला है अभी तक का रनिंग है बाइक का। एवरी बाइक का साउंड चेंज होता है आफ्टर सर्टेन किलोमीटर्स। वो कैसे चला है, कहाँ चला है, बाइक चलता है तो ऑफ कोर्स साउंड चेंज होता है बाइक का थोड़ा दिन बाद, पुराना होने के बाद। तो रेडर का जो है कितना दिन बाद क्या प्रॉब्लम की वजह से साउंड चेंज होता है, आज का हमारा टॉपिक वही है, रेडर का साउंड का ऊपर। और कितना में मेरा साउंड चेंज हुआ और क्या चेंज करना पड़ा वो साउंड ठीक करने के लिए। तो यही सब है। अभी का साउंड हम इसका सुनाएंगे और थोड़ा देर बाद हम शोरूम जाएंगे और नया बाइक का साउंड कैसा होता है और अभी ये बाइक का साउंड कैसा है वही कंपेयर करेंगे, चला के भी देखेंगे नया बाइक और ये वाला बाइक। तो अभी इसका साउंड सुनते हैं पहले। अब इसमें जो है थोड़ा रेप्स देते हैं और उसके बाद का साउंड सुनते हैं। तो गाइस इसका साउंड तो आप लोग सुने, लेकिन आप पता नहीं कुछ केयर कर पाए कि नहीं कर पाए। अब हम बताते हैं इसमें अभी क्या एनोइंग साउंड आ रहा है। लिसन केयरफुली, कुछ टिंग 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 साउंड आ रहा है अभी इससे। ओ तेरी झंडे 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 बस गए। मतलब क्या सही वाइब दिख रहा है ना। तो गाइस अभी यहाँ से निकल रहे हैं, अभी जाएंगे घर थोड़ा देर में नाश्ता वास्ता करके, उसके बाद निकलेंगे इनरवा, शोरूम जाएंगे। तो गाइस अभी यहाँ पे शोरूम आ गए हैं, अभी यहाँ से एक बाइक लेंगे, उसके बाद निकलते हैं कोई शांत सा जगह में, तो वहाँ पे सुनाएंगे साउंड्स। अभी यहाँ पे एक बाइक निकाल दिया है मेरे लिए, वो ये मेरा बाइक यहाँ पे छोड़ के जा रहे हैं। लजम
तो गाइस बाइक में ऑटोमेटिकली एक टाइम आने के बाद ऑयल पंप में कुछ कचरा उचरा जमने के बाद प्रॉब्लम आने लगता है साउंड में कैसे प्रॉब्लम आता है, वो ऑयल पंप में कचरा जमने के बाद केम चेन और रोकर करके दो आता है, इसमें ऊपर वाला पार्ट में होता है, तो उसमें प्रॉब्लम आता है, उसकी वजह से साउंड को इफेक्ट करता है बाइक का। तो इसमें वो प्रॉब्लम 18,000 टू 22,000 किलोमीटर्स के बीच में बोला जाए तो वैसे साउंड वाला इश्यू शुरू हुआ था। उसके बाद हमने केम चेन इसमें चेंज किया, रोकर भी चेंज करना था उस टाइम, लेकिन हम तो अब नेक्स्ट सर्विसिंग है इसका रोकर भी चेंज करना पड़ेगा, उसके बाद इसका साउंड कम्प्लीटली ठीक हो जाएगा। अभी सिर्फ केम चेन चेंज करने के वजह से थोड़ा भी अभी साउंड आ रहा है, नॉइजी साउंड आ रहा है इसमें। नया वाला बाइक तो चला के दिखा दिए थे, उसका साउंड क्या कैसा, एकदम मोटा मोटा वाला साउंड फील आ रहा था, बवाल था। तो अभी इसका साउंड चला के देखते हैं कैसा सुनाई देता है। तो इसका साउंड में वही है, थोड़ा पतला पतला वाला फील आता है, जैसे वो नया बाइक में होता है ना, फुल मोटा एकदम नेक्स्ट लेवल साउंड होता है क्या न्यू बाइक में। तो अभी पुराना होने के बाद थोड़ा इतना अच्छा नहीं होता है अभी। अगर ओवरऑल में देखा जाए तो रेडर इज़ गुड चॉइस।